अस्सलामुअलैकुम माय लवली डियर व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? ठीक है, उम्मीद है जितना भी हो सैल खाना समय ठीक ठाक फिट फाट। मैं अपना थोड़ा बिरा शब्बू बिलाकर तुसाने दे पे सारा यूट्यूब चैनल शब्बू बिलाकर आज दा व्लॉग स्टार्ट करने तो पहले मैं व्यूअर्स इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करो। और आज दे व्लॉग तो मैं मौजूद मियां वाली एक मुख्तलिफ किस्म दे परिंदे पाए ने आप किस्म दे हर किस्म दा परिंदा पाए ने आज दे व्लॉग तो दिखाने आओ जी। आज दे व्लॉग स्टार्ट करूं ते आओ जी तो मजेदार जेडे मुख्तलिफ किस्म दे परिंदे पे आओ तो देखूं ते ऐसा ही मतलब दे दिन तो दिखाने